अस्सलाम वालेकुम क्लास, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? क्लास हमारा चैप्टर नंबर 4 स्टार्ट था, फिजियोलॉजी का सर्कुलेशन। इसमें हमने सबसे पहले सर्कुलेशन की डेफिनेशन को डिस्कस किया था। फिर उसके बाद सर्कुलेशन के टाइप्स थे। फिर कुछ फंक्शनल पार्ट्स थे जिसकी मदद से सर्कुलेशन हमारी बॉडी में होती है। ठीक है, उसके बाद फिर हमने कार्डिक साइकिल के बारे में देखा, प्रॉपर्टीज ऑफ कार्डिक साइकिल। आज हमारे पास जो टॉपिक है उसका नाम है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड के बारे में बात कर रहे हैं कि हार्ट साउंड हमें किस तरीके से डिटेक्ट होता है। तो उसमें सबसे पहली जो चीज़ है, जो हमने हार्ट बीट को देखना होता है, वो हम स्टेथोस्कोप की मदद से देखते हैं। आपने देखा होगा डॉक्टर्स वगैरह ने यहाँ गले में डाली होती, तो सबसे पहले जो हार्ट बीट को चेक किया जाता है वो हमें स्टेथोस्कोप की मदद से चेक किया जाता है। ठीक है, और दो तरह के जो साउंड है वो हमारे पास उसमें प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, ड्यूरिंग वन कार्डिक साइकिल, यानी कि कार्डिक साइकिल की एक रोटेशन में दो तरह के साउंड प्रोड्यूस होते हैं। हम एक एक को बारी बारी डिस्कस करेंगे, फर्स्ट साउंड और सेकंड साउंड को। उससे पहले जरा हार्ट साउंड की थोड़ा सा ब्रीफ देख लेते हैं। ठीक है, टू साउंड्स के बारे में बात करें, टू साउंड्स इन द नॉर्मली हेयर ड्यूरिंग ईच कार्डिक साइकिल। दो तरह के साउंड्स वो बता रहे हैं कि कार्डिक साइकिल में हमें नजर आते हैं। इन सम केसेस वन में हेयर अ थर्ड और फोर्थ साउंड, और कुछ केसेस में हमें थर्ड या फोर्थ साउंड भी पता चलता है। इसमें क्या बता रहा है, दी साउंड्स आर मेड बाय द क्लोयर ऑफ द हार्ट वेल्स। ठीक है, एंड द एक्सेलरेशन एंड डी एक्सेलरेशन और द वाइब्रेशंस ऑफ द वेव ड्यू टू ब्लड फ्लो इन द कार्डिक चैम्बर। अब इसमें स्पीड अप भी हो रही है, डाउन भी हो रही है, ये बात भी हो गई। अच्छा, इसके अलावा पूरी जो वेल्स के अंदर ब्लड की सर्कुलेशन मूवमेंट होती है उसके बारे में बता रहा है। और इसके अलावा क्या कह रहा है, ब्लड का जो फ्लो है किसके अंदर, कार्डिक चैम्बर्स के अंदर जो ब्लड का फ्लो है वो भी इसमें आ जाता है। अच्छा, इसके बाद इसके जो है दो साउंड आ गए, फर्स्ट हार्ट साउंड है और सेकंड। फर्स्ट हार्ट साउंड जो है ना उसको हम कहते हैं लब। ठीक है, जो साउंड आवाज प्रोड्यूस हो रही है ना उसको हम कह रहे हैं लब। ठीक है, इट इज प्रोड्यूस जस्ट आफ्टर द ऑनसेट ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन फेस होगा वेंट्रिकुलर में, उसमें वो बता रहा है कि वो पहला जो साउंड प्रोड्यूस होगा वो लब साउंड प्रोड्यूस होगा। ठीक है, और क्या होगा, एवी वेल्स जो होंगे ना उसके हार्ट के वो क्लोयर हो जाएंगे ड्यू टू क्लोयर ऑफ एवी वेल्स। This sound peaks at the maximum ejection phase of the cardiac cycle. ECG relationship, first heart sound is produced just after QRS complex of ECG duration। ठीक है, और उसके बाद उसने बता दिया इसका फौरन किस तरीके से पता चलेगा, ECG के थ्रू हमें पता चल जाएगा, जिसकी वैल्यू है 0.15 सेकेंड। ठीक हो गया, ये हो गया हमारे पास फर्स्ट हार्ट साउंड। उसके बाद सेकंड हार्ट साउंड के बारे में बता रहा है, द साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय वाइब्रेशन एसोसिएटेड विद द क्लोयर ऑफ सेमी ल्यूनर वेल्स। ठीक है, अब ये किसकी क्लोयर्स होंगी, सेमी ल्यूनर वेल्स की क्लोयर्स है। इसमें एरोटिक और पल्मनरी दोनों आएंगी जस्ट आफ्टर द एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और जैसे ही वो स्टार्ट हो रहा था वेंट्रिकुलर सिस्टोल से और जैसे ही एंड होगा वो हमारे पास किस में आ जाएगा, सेकंड हार्ट साउंड में आ जाएगा। अच्छा, उसके बाद कुछ बता रहे हैं मरमर्स, ये लास्ट वर्ड मैंने लिखा हुआ है ना मरमर्स, इसके बारे में कह रहा है, ये डेफिनेशन भी अक्सर आ जाती है एग्जाम में। दीज आर द एबनॉर्मल हार्ट साउंड। ये ना एबनॉर्मल हार्ट साउंड है, किस तरीके से कि भाई साउंड के बारे में पता नहीं चल रहा है, एबनॉर्मलिटीज आ रही हैं या हार्ट की कोई कॉन्ट्रैक्शन में या रिलैक्सेशन फेज में या हमारे कार्डिक साइकिल में बीटिंग में प्रॉब्लम आ रही है, मतलब किसी भी किस्म का जो प्रॉब्लम होगा वो इसमें आ जाएगा मरमर्स। ठीक है, अच्छा, देयर इज एन एक्सेसिव डिग्री ऑफ टर्बुलेंस ऑफ हार्ट फ्लो इन द हार्ट चैम्बर, और इसकी वजह से क्या होगा, टर्बुलेंस पैदा हो जाएगी उनके अंदर, किसी किस्म का जो फ्लो होगा उसमें जो हो सकता है डिक्रीज इन लेवल हो सकता है, इंक्रीज इन लेवल हो सकता है, या उनका राइज इन लेवल हो सकता है टर्बुलेंस में। तो वो किस में आ जाएगा, हार्ट चैम्बर्स में, उसके दरमियान में जो है वो टर्बुलेंस आ जाएगा। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे मरमर्स। तो क्लास ये जो था हमारे पास हार्ट साउंड की डेफिनेशन। उसके बाद हार्ट साउंड के कुछ इश्यूज, उसके बाद उसमें कौन कौन से साउंड होते हैं फर्स्ट में, सेकंड में, और थर्ड और फोर्थ जो है वो बता रहा है बहुत क्लोज में जाके पता चलते हैं। और इसके अलावा मरमर्स के बारे में बता रहा है कि इसमें टर्बुलेंस हो जाती है कार्डिक रेट्स की, यानी कि हार्ट चैम्बर्स में हम कह सकते हैं टर्बुलेंस आ रही है, तो वो किसको डोनेट कर रहा है, वो मरमर्स को डोनेट कर रहा है। क्लास ये जो था हमारे पास जो हार्ट साउंड का टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाता है। थैंक यू सो मच क्लास।